अशोक के पेड़ के 4 अनमोल फायदे। नंबर 1। अशोक के पेड़ में कई ऐसे सक्रिय तत्व होते हैं जो शरीर के खून को साफ करने में मदद करते हैं। नंबर 2। अशोक के पत्तों में हाइपोग्लाइसेमिक गुण भी पाए जाते हैं जो रक्त में शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करते हैं। नंबर 3। अशोक वृक्ष के पत्तों व छाल में कई प्रकार के संक्रमणों से लड़ने में मदद मिलती है। नंबर 4। अशोक के पेड़ की जड़ी बूटी गर्भाशय की मांसपेशियों और एंडोमेट्रियम पर कार्य कर सकती है।